ਸਮਰਪਿਤ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਮੁੱਚਿਆ ਸਿੱਖਾਂ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਆਪਣੇ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜੇ ਸਮੁੱਚੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ आप दया करें।
ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਅੱਜ ਕਿੰਨਾ ਦਾ ਗੁਰਪੁਰਬ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਨੂੰ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੀ ਸਰਮੋਰ ਸੰਸਥਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਸਮੁੱਚੀ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਰਾਹੀਂ ਹਰ ਸਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਾਵਨ ਦਿਵਸ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ ਦੇ ਚੌਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵੱਲੋਂ ਵਸਾਈ ਗਈ ਇਸ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬੜੇ ਜਾਹੋ ਜਲਾਈ ਅਤੇ ਜੋਸ਼ੋ ਖਰੋਸ਼ੋ ਨਾਲ ਇਹ ਗੁਰਪੁਰਬ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗੁਰਪੁਰਬ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਸਮੁੱਚੀ ਮਾਨਵਤਾ ਲਈ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੁੱਚੀ ਲੋਕਾਈ ਲਈ ਸਮੁੱਚੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਚਾਰੋ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਊਚ ਨੀਚ ਛੂਤ ਛਾਤ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦਾ ਕੋਈ ਵੈਰ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਹਾਂ ਜੇ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਇਹ ਦਿਵਸ ਹੈ ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਲਈ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਦੂਜੇ ਧਰਮ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਿੱਖ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਦਿਵਸ ਉੱਤੇ ਸਮੁੱਚੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਭਰਮਾ ਇਕੱਠ ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੀ ਸਰਮੋਰ ਸੰਸਥਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਸਮੁੱਚੀ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਇਹ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਹਰ ਸਾਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ੍ਰੀ ਰਾਮਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਆਰੰਭਤਾ ਹੋ ਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਤਖ਼ਤ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਇਹਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਸਮਰਨਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਕੌਰ ਹਾਂਜੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਹਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸੁਭਾਗੇ ਅਸੀਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵਡਮੁੱਲੇ ਦਿਨ ਤੇ ਇੱਥੇ ਇਕੱਤਰ ਹੋਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਸ ਵੱਡੇ ਦਿਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸੇਵਾ ਸੁਸਾਇਟੀਜ਼ ਗੱਤਕੇ ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜੋਹਰ ਦਿਖਾਏ ਗੱਤਕੇ ਦੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸੰਗਤ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਨੰਦ ਮਾਣਿਆ ਤੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਲੱਗਦਾ ਆ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਆ देखिएगा बीजेपी का एक संकल्प है नक्सलवादी मुक्त एरिया को कराना कोई भी कानून नियम को अपने हाथ में लेगा ये सरकार को बर्दाश्त नहीं होगा नक्सली पहले भी चुनौती थे हमारी सरकारों ने अनेकों अनेक समय पर उनको रोकने का काम किया है और आज हमारी सरकार जो बैठी है वो कि उनको किसी भी प्रकार से भी पनपने नहीं देगी क्योंकि हमारा काम है सरकार द्वारा अमन चैन शांति और लोगों की सहायता और मदद करना और सुरक्षा देना सरकारी कर्मचारियों को काफी महीने से सैलरी नहीं मिलती है टाइम पर वित्तीय कुप्रबंधन यहाँ पर दिखाई दे रहा है ऐसा हिमाचल के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि आप लोगों ने अपने कार्यकाल में इतना फ्री में सामान दिया है कि अब वित्तीय कुप्रबंधन वाली चीजें दिखाई दे रही है ये ज्ञान हमें देने के बजाय उनको राहुल गांधी को देना चाहिए खटाखट 8,500 रुपए उनके अकाउंट्स में देने वाले थे साफ साफ मालूम पड़ गया है कि झूठ बोलने की राजनीति जिस प्रकार से कांग्रेस और इंडिया अलायंस कर रहा है उसके कारण किस प्रकार से राज्यों को जहाँ उनकी सरकार है किस प्रकार से राज्य को अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए बहुत मुश्किलें पैदा हो रही हैं यही हिमाचल सरकार कह के आई थी हम बिजली फ्री कर देंगे हम ये फ्री कर देंगे हम वो फ्री कर देंगे अब फ्री का सब्जवाद देखा के वोट तो ले लिए आज वहाँ की जनता के लिए काम करना पड़ रहा है तो उनको मालूम पड़ रहा है कि फ्री देने से देश नहीं चलता राज्य नहीं चलता राज्य चलता है वहाँ के लिए काम करने से और जो उनको मान सम्मान सुरक्षा चाहिए स्वास्थ्य चाहिए वो देने से बनता है आज हाथ खड़े कर दिए वो साफ साफ मालूम पड़ता है कि राहुल गांधी जी अपनी सरकार को संभालिए नहीं सरकार अगर इसी प्रकार से चलेगी तो गिर जाएगी ममता बनर्जी कह रही है विधेयक है गवर्नर इसमें साइन करे ताकि एक कठोर नियम बनाया जाए सीबीआई से मांग कर रही है कि जो आरोपी है उसको सजा मिले उसको हैंग किया जाए है कानून हैंग किया जाएगा लेकिन आप बताएं ममता जी आपने उसके दस्तावेजों को खत्म करने का वहाँ तथ्यों को खत्म करने के लिए जिस प्रकार आंदोलनकारियों को छूट देने का काम किया तीन दिन तक आपकी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की वहाँ पर और वहाँ पर जो वातावरण निर्मित किया गया जहाँ सरकार खुद ही हथियारों को बचाने का काम करती हो संदेश खाली के माध्यम से भी आपने देखा आपने उस अपराधी को बचाने का काम किया
आए दिन जिस प्रकार से ममता बनर्जी आपके शासन के अंदर वेस्ट बंगाल के अंदर लोगों का जीना दुबर हो रहा है, बहन बेटे की इज्जत लूटी जा रही है। कानून बनाना अच्छी बात है, लेकिन कानून को पालन करना के लिए नियत की आवश्यकता होती है और वो नियत आपके पास में नहीं है। आखिरी सवाल है, देश का सबसे बड़ा आतंकी संगठन, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि बताइए ना, आतंकवादी संगठन कैसे है, कौन सा अपराध किया है उन्होंने, कौन सी हत्या की है, कौन सा बम बाड़ मार किया है उन्होंने। वो हमेशा राष्ट्रीय और देशभक्त की बात करते हैं, राष्ट्रीय को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, सुरक्षा की बात करते हैं, स्वास्थ्य की बात करते हैं और जो भ्रष्टाचार है उसको मिटाने की बात करते हैं। लेकिन कुछ लोगों को जिनका षड्यंत्र है देश को बर्बाद करना है, टुकड़े टुकड़े गैंग से आगे की तरह आगे बढ़ाने का काम करना है, कहीं ना कहीं संघ उनके आड़े आता है, रास्ते में रोड़ा बनता है, इस कारण से वो संघ को बदनाम करना चाहते हैं। संघ का राष्ट्रवादी संगठन है और देश को मजबूती को ले आने के लिए काम करते हैं। लेकिन मदरसे में ऐसी ब्रेन वॉश किताब क्या काम कर रहे हैं, साफ साफ मालूम पड़ता है कि मदरसे देश को राष्ट्रवाद की ओर बढ़ने से रोकना चाहते हैं। मदरसे के अंदर किताब ही नहीं है, वहाँ पे नकली नोट बनते थे, आर्थिक स्थिति से कमजोर करना चाहते हैं और जिस प्रकार से का वहाँ वातावरण निर्मित करने के लिए कहा है, कहीं ना कहीं वो षड्यंत्रकारी हैं जो हमारे देश को गिराना चाहते हैं, हमारे देश को डाउन करना चाहते हैं और कहीं राष्ट्रीय विरोधी ताकतों के साथ में जुड़े हुए हैं। इसलिए षड्यंत्र का पर्दाफाश हुआ है। मुझे लगता है इसमें सभी मदरसों को मिलकर इस पे जानकारी भी लेनी चाहिए, मदरसों की जानकारी लेनी चाहिए और मदरसे जो साफ सुथरे अच्छा काम करते हैं उनको आगे बढ़कर इसका विरोध भी करना चाहिए। आखिरी सवाल है, वक्फ बोर्ड को लेकर आज समुदाय से आप लोगों को सुझाव देने हैं और जेपीसी को भी देने, क्या मीटिंग में कुछ खास रहा, क्या मीटिंग कोई ऐसी नहीं थी, जेपीसी में अपना काम कर रही है। जेपीसी के अंदर सभी मुस्लिम संगठन जाएंगे और बताएंगे कि वक्फ बोर्ड का निर्माण जब से हुआ है तो सच्चर कमेटी की रिपोर्ट में क्यों आया कि मुसलमानों की दुर्दशा हुई है, मुसलमानों की आर्थिक स्थिति कमजोर हुई है। इसका मतलब यह है कि वक्फ बोर्ड को जो काम करने चाहिए थे, जो वक्फ बोर्ड का लक्ष्य था सामाजिक सुधार का, जो महिलाओं को उनको सुरक्षा मिलनी चाहिए थी, लेकिन वक्फ बोर्ड उल्टा काम करता हुआ दिखाई दिया। प्रश्न चिन्ह उठ रहा है समाज के अंदर 2013 के बाद में, इनकी प्रॉपर्टी कैसे डबल हो गई, पाकिस्तान से ज़्यादा कैसे इनकी प्रॉपर्टी हो गई। वक्फ बोर्ड के माध्यम से हम देखते हैं मुस्लिम समुदाय की बहन बहनें जिनको न्याय मिलना चाहिए उनको न्याय नहीं मिल रहा है। वक्फ बोर्ड ही खुद मुस्लिम लोगों को प्रताड़ित करने का काम कर रहा है। कुछ लोग वक्फ बोर्ड के अंदर आज हजार हजार सौ सौ दो दो सौ बीघे को रिसोर्ट बनाकर बैठे हैं, बड़ा बड़ा किराया खा रहे हैं, जबकि वो मुस्लिमों के समुदाय के विकास के लिए होना। Yet to come. 2011 census, there is 35% plus Muslim population in Assam. Now, we doubt that it will be around 40%, 39% to 40%. If in this way the Muslim population increases, the situation in Assam will be like West Bengal. Situation in Assam will be like France. Situation in Assam will be like in London. So our indigenous people, where will they go? That's why this was land bill was brought, so that we can protect our indigenous people in our state. The way population is increasing, the infiltration, and then large number of birth rate,